भारत में एक ऐसी जगह है जहां भूत दिखते नहीं, लेकिन उनका एहसास हर कदम पे होता है और लोग आज भी वहां जाने से डरते हैं। पश्चिम बंगाल के कुर्सियांग में स्थित डोहिल दिन में बेहद खूबसूरत लगता है, लेकिन जैसे ही शाम होती है यहाँ का माहौल पूरी तरह बदल जाता है। घना कोहरा, ऊंचे ऊंचे पेड़ और चारों तरफ सन्नाटा। डोहिल के जंगल में एक रास्ता है जिसे लोग डेथ रोड कहते हैं। कई लोगों ने यहाँ ये महसूस किया है कि कोई उनका पीछा कर रहा है, लेकिन जैसे ही वो पीछे मुड़ते हैं वहाँ कोई नहीं होता। पास ही मौजूद विक्टोरिया बॉयज स्कूल, जो ब्रिटिश समय का पुराना स्कूल है, सर्दियों में जब ये स्कूल खाली रहता है तो कई बार लोगों ने यहाँ कदमों की आवाज़ और फुसफुसाहट जैसी आवाज़ें सुनी हैं। अब बात करते हैं सच्चाई की। वैज्ञानिकों के अनुसार यहाँ का घना जंगल, कोहरा और सन्नाटा मिलकर इंसान के दिमाग में इल्यूजन और डर पैदा करते हैं। यानी जो हम महसूस करते हैं वो कभी-कभी सिर्फ हमारा दिमाग भी बना सकता है। लेकिन अगर ये सब सिर्फ भ्रम है तो इतने सारे लोग एक जैसा अनुभव क्यों बताते हैं? शायद डोहिल का असली रहस्य भूत नहीं, बल्कि वो एहसास है जो आपको तब होता है जब आप वहां अकेले होते हैं।